हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं हूं आमिश और आप देख रहे हैं आमिश टेक्सूल। तो दोस्तों आज मैं बताने वाला हूं कि किस तरह से आप पेल्टियर मॉड्यूल का इस्तेमाल करके अपने लिए एक कूलर या फिर फ्रिज या फिर कोई भी ऐसी चीज़ जिसके थ्रू आप कोई चीज़ ठंडी कर सकें उसे बना सकते हैं। तो इसके लिए ऑब्वियस सी बात है कि हमें एक चाहिए होगा एक पेल्टियर मॉड्यूल। तो पेल्टियर मॉड्यूल जो मैंने परचेज़ किया हुआ वो है 1270-6। तो इसी के साथ हमें चाहिए एक हीट सिंक जिसे मैं कूलिंग साइड में फिट करने वाला हूँ। इसी के साथ हमें एक चाहिए होगा CPU कूलर, यानी कि आपके जो PC होते हैं उसमें जो CPU कूलर लगा होता है ये बिल्कुल वही है। मैंने अपने एक पुराने CPU से इसे निकाल लिया है। इसके बाद दोस्तों हमें चाहिए होगा एक थर्मल पेस्ट। तो थर्मल पेस्ट भी आपको बहुत ही सस्ता मिल जाएगा। इसके बाद हमें चाहिए होगा कुछ जिप टाई, जो कि जिप टाई आपको मार्केट में 2-3 रुपए के एक पीस मिल जाता है। तो मुझे भी ये कुछ ऐसा ही मिल गया था। तो चलिए अब शुरू करते हैं कि किस तरह से हमें इस पेल्टियर मॉड्यूल का इस्तेमाल करके अपने लिए एक कूलर या फिर फ्रिज बनाना है। तो उसके लिए हमें इस कंपाउंड को, इस थर्मल कंपाउंड को इस पर यहाँ पर स्टिक करना होगा, थोड़ा सा इसका पेस्ट लगाना होगा। तो जैसे कि आपको पता ही होगा कि ये कुछ कलर्स में आता है, यहाँ पर ये वाइट है और कुछ में ग्रे भी मिल जाता है। तो मैं एक इस तरह के नाइफ़ का इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो इसे आप यहाँ पर ले सकते हैं और इस पर पेस्ट कर सकते हैं। इसके बाद हमें अपने इस हीट सिंक में इसे यहाँ पर बीचों बीच में रख करके स्टिक कर लेना है। तो मैं इसे यहाँ पर इसे ऐसे रख लिया और इसके बाद हमें जो कूलिंग वाला साइड का जो हीट सिंक है उसे भी यहाँ पर रख लेना है। और इसके बाद हमें अपने इस जिप टाई को इस्तेमाल करते हुए इसे अच्छी तरह से टाइट कर लेना है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं जिन जिन प्रोडक्ट्स को यूज़ करने वाला हूँ सबसे पहले मैं आपको वो दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले हम लोग यूज़ करेंगे अपना बनाया हुआ पेल्टियर मॉड्यूल, जिसमें हम लोग एक तरफ हीट को निकाल रहे हैं और दूसरी तरफ कूलिंग को ले रहे हैं। तो सबसे पहले तो हमें यही चाहिए होगा क्योंकि यही हमारा मेन प्रोडक्ट है। इसके बाद हमें कुछ और भी चीज़ें चाहिए, जैसे कि एक क्लैंप मीटर। तो इसके थ्रू हम लोग एम्पियर नापेंगे कि कितना एम्पियर ये पेल्टियर मॉड्यूल अपने यूज़ होते वक्त लेता है। इसके बाद हम लोग यूज़ करेंगे एक डिजिटल मल्टीमीटर, जिसके थ्रू हम लोग यहाँ पर चेक करेंगे कि कितना वोल्टेज यूज़ में लिया जा रहा है, क्योंकि मैं आज वेरिएबल वोल्टेज यूज़ करने वाला हूँ। और चेक करेंगे कि ये किन किन वोल्टेज पर ये वर्क कर सकता है। इसके बाद मुझे एक छोटा सा ट्राइपॉड चाहिए जो कि गोरिल्ला ट्राइपॉड है। तो ये भी आप मार्केट से परचेज़ कर सकते हैं। तो मैं आपको इसका प्राइस बता दूँ तो ये मिलेगा आपको 2-250 रुपये का। ये आपको मिलेगा करीब 200 रुपये का और ये आपको काफ़ी महंगा पड़ जाता है, करीब 800-900 रुपये के आसपास का क्लैंप मीटर पड़ जाता है। इसके बाद हमें चाहिए होगा एक डिजिटल थर्मामीटर। तो इसके थ्रू हम लोग टेम्परेचर नापेंगे कि जब ये कूलिंग कर रहा होता है तो इसमें कितनी कूलिंग और कितनी जल्दी से होती है। और एक चीज़ जिसके थ्रू हम लोग इस पेल्टियर मॉड्यूल को ऑपरेट करेंगे वो है ये पावर सप्लाई। तो ये पावर सप्लाई जो है ये है हमारे कंप्यूटर की जो SMPS होती है उसकी पावर सप्लाई है। तो इसके थ्रू हम लोग इसे यूज़ करने वाले हैं। इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है कि किस तरह से मैंने इसे कन्वर्ट किया हुआ है अपने यूज़ के लिए, अपने टेबल के पावर सप्लाई के लिए। तो चलिए, जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, ये है माइनस, ये है 3 वोल्ट, ये है 5 वोल्ट और ये है 12 वोल्ट। तो पहले तो हम लोग यहाँ पर चेक भी कर लेते हैं कि जो वोल्टेज मैंने बताया हुआ है क्या वो वोल्टेज सही है या गलत। तो आइए हम लोग इसे DC पे कर लेते हैं और इसे ऑन कर लेते हैं। तो आप डिजिटल मल्टीमीटर में चेक करके देखते रहिए कि यहाँ पर कितना वोल्टेज आ रहा है। तो यहाँ आ रहा है 3.35, फिर यहाँ पर आ रहा है 5.2 और यहाँ पर आ रहा है 12.17। तो कुल मिलाकर के ये है 3 वोल्ट का, ये है 5 वोल्ट का और ये है 12 वोल्ट का।
तो आज मैं इन सभी वोल्टेज पर चेक करने वाला हूँ कि क्या ये पेल्टियर मॉड्यूल काम करेगा या नहीं। तो उसके लिए मैं जो ये ट्राइपॉड यूज़ कर रहा हूँ, मैं इसमें इसे माउंट करने वाला हूँ यहाँ पर, क्योंकि ये जो एयर है अगर मैं इसे ऐसे यहाँ पर रख देता हूँ मेज पर डायरेक्ट, तो वो एयर यहाँ से निकाल ही नहीं पाएगा, जिसके वजह से ये पेल्टियर मॉड्यूल जो है ख़राब हो सकता है। और अगर मैं बात करूं कि मैंने इसे किस तरह से बनाया हुआ है, तो वीडियो तो आपने देख ही लिया होगा शुरू के 3 मिनट में। तो ये मैंने बेसिकली अपने एक सीपीयू से निकाला हुआ था। यह सीपीयू का ही प्रोसेसर फ़ैन है। तो ये फ़ैन तो मुझे वहाँ पर मिल गया, लेकिन फिर भी अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सभी चीज़ों के लिंक देने की पूरी कोशिश करूँगा। और ये पेल्टियर मॉड्यूल जो है मुझे पड़ा हुआ है करीब 420-425 रुपये के आसपास का, तो आपको भी इतने के आसपास का मिल जाना चाहिए। तो इस पेल्टियर मॉड्यूल का और इस फ़ैन का जो कनेक्शन है वो मैंने यहाँ पर इस तरीके से इस एलिगेटर के थ्रू एक साथ ही कनेक्ट कर लिया है। तो यहाँ पर हम लोग जो है इसे माइनस पर क्लैंप करेंगे, और अभी मैं इसका प्लस वाला वायर नहीं कनेक्ट करूँगा। तो अभी हम लोग चेक कर लेते हैं कि एक्चुअल में अभी वोल्ट यहाँ पर टेम्परेचर कितना आ रहा है। तो आप अगर देख पाएँ, शायद आप यहाँ पर इस पर नज़र रखते रहिएगा कि ये कितना वोल्टेज शो करता है। तो अब मैं इस वोल्टेज को यहाँ पर 3 पर कनेक्ट करता हूँ, क्योंकि आपको ये जानना ज़रूरी है कि क्या ये 3 वोल्ट पर काम करता है या नहीं। थोड़ी वीडियो लंबी हो सकती है, लेकिन इस वीडियो के थ्रू आप अच्छी तरह से समझ पाएंगे कि यार ये पेल्टियर मॉड्यूल कितने कितने वोल्टेज पर काम करता है। तो आइए सबसे पहले मैं इसे 3 वोल्ट पर कनेक्ट करता हूँ। एक ख़ास बात और कि 3 वोल्ट पर कनेक्ट करने पर हमारा जो ये फ़ैन है, प्रोसेसर फ़ैन है, वो चालू नहीं होगा, तो जिसकी वजह से थोड़ा ये हीट होगा। लेकिन अब आप यहाँ पर टेम्परेचर डाउन होते हुए देख सकते हैं कि ये कूलिंग तो कर रहा है, लेकिन मैं बता रहा हूँ आपको कि ये फ़ैन ऑन नहीं हो पा रहा, क्योंकि वहाँ पर मैंने केवल 3 वोल्ट का कनेक्शन दिया हुआ है। लेकिन पेल्टियर मॉड्यूल जो है वो 3 वोल्ट पर चल सकता है। तो मैं थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड यहाँ पर करता हूँ और आप जल्दी से देख लीजिए कि कितने डाउन तक ये वोल्टेज जाता है। तो दोस्तों कुल मिलाकर मैं देखूं तो यहाँ पर ये 22.1 पर इसका जो टेम्परेचर है वो आकर के रुक चुका है, यानी कि ये इससे और नीचे जाने में काफ़ी टाइम लगा रहा है और नहीं भी जा रहा है। तो अब मैं यहाँ पर इसका जो वोल्टेज है वो चेंज करने वाला हूँ, 5 पर करने वाला हूँ। तो चलिए फिर अभी से हम लोग 5 पर कनेक्ट कर लेते हैं और अब देखते हैं कि अब ये और कितना नीचे जा सकता है। तो अभी ये 5 वोल्ट पर है, इस बात को आप वहाँ पर देखते रहिए। तो दोस्तों अभी ये 5 बोर्ड पर जो है इसे मैंने कनेक्ट किया हुआ था, तो अभी ये ज़्यादा से ज़्यादा 17 डिग्री सेल्सियस पर आकर के रुक चुका है और ये इससे ज़्यादा डाउन नहीं हो पा रहा है। तो यानी कि 3 बोर्ड पर चलता है 5 डिग्री सेल्सियस तक, 5 बोर्ड पर चलता है ये 17 डिग्री सेल्सियस तक। और अब मैं इसका जो वोल्टेज है वो चेंज करने वाला हूँ, 12 पर करने वाला हूँ। तो 12 पे करने के बाद देखते हैं ये और कितना नीचे जा सकता है। तो ये नीचे अब जाना स्टार्ट हो चुका है, आप यहाँ पर देख सकते हैं।
दोस्तों अब इसकी कूलिंग को और भी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ाने के लिए हम लोग चल रहे हैं, इस तरह के एक कप का यूज़ करने वाले हैं। तो मैं इसे इसके ऊपर ऐसे ढक दूंगा, तो इससे होगा क्या कि जो आसपास की जो गर्मी है वो इसे जल्दी से गर्म नहीं कर पाएगी और इसे जल्दी जल्दी से और आसानी से ठंडा करने में इसे आसानी हो जाएगी। क्योंकि जब अंदर की ठंड हवा बाहर निकलेगी ही नहीं तो इसे और भी जल्दी ठंडी होने में टाइम नहीं लगेगा। तो चलिए मैं इसे यहाँ से कवर कर लेता हूँ। तो आपको ये पता ही होगा कि ये क्या है, ये है टेम्परेचर का सेंसर। तो अब मैं इसे पूरा कवर कर लेता हूँ। आई होप मेरा ये जो ट्राइपॉड है वो इसका वज़न नहीं उठा पाया, सॉरी। तो इसका वज़न तो ये नहीं उठा पाया, फिर भी मैं इसे एक बार फिर से ट्राई करता हूँ। तो दोस्तों अब यहाँ हम लोग थोड़ा हाथ से पकड़ के ही काम चला लेते हैं, क्योंकि अब थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है। ट्राइपॉड जो है वो इसका वज़न अब नहीं उठा पा रहा है। तो मैं इसे हाथ से ऐसे उठा लेता हूँ। आपको ये सेंसर का ये वायर दिख रहा है जो कप के अंदर गया हुआ है, और ये रहा मेरा टेम्परेचर मीटर। चलिए फिर देखते हैं कितनी तेज़ी से कितना और डाउन ये जा सकता है। तो यार कुल मिलाकर के ये 3 डिग्री सेल्सियस पर अटक चुका है। तो अगर आप इसे और भी ज़्यादा ठंडा करना चाहते हैं तो एक और चीज़ आप कर सकते हैं कि इस नीचे वाले हीट सिंक को आप जितना तेज़ी से ठंडा कर पाएंगे उतना ही जल्दी ये ऊपर वाला जो कूलिंग वाला साइड है वो उतना ही जल्दी कूल हो पाएगा। तो फिलहाल ये 3 डिग्री पे पूरी तरह से अटक गया है। 2.9, 3.0, 2.9 ऐसे कर रहा है। तो दोस्तों अभी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि आपको कुछ पानी की बूंदें दिख रही हों। रुकिए मैं थोड़ा क्लोज़अप से दिखाता हूँ। तो पहले मैं इस सेंसर को बाहर निकालूँ और इस टेम्परेचर को अब डाउन होने देते हैं। देख लीजिए कितना तेज़ी से अभी ये बढ़ रहा है, सॉरी डाउन नहीं हो रहा है, बढ़ रहा है। तो चलिए फिर इसका तो अब काम ख़त्म हो चुका है, इसे हम लोग साइड में अब रख देते हैं, क्योंकि सेंसर बाहर आ गया है तो कूलिंग कहाँ से इसको मिलेगी। चलिए इसको साइड में रखते हैं और अब मैं दिखाता हूँ आपको यहाँ पर क्या क्या हुआ है। तो अगर आप देख पा रहे हो तो यहाँ पर लगभग बर्फ़ जम चुकी है बर्फ़ जम चुकी है और यहाँ पर ये सब आप देख सकते हैं। आपको यहाँ पे पानी की कुछ बूंदें भी दिख रही होंगी। आई थिंक मैं दिखा पा रहा हूँ या नहीं पता नहीं। चलिए मैं आपको हाथ पे उड़ेल के दिखाता हूँ इसका पानी। आपको यहाँ पर दिख रहा है ना। वैसे इस ट्राइपॉड ने साथ छोड़ दिया, वरना थोड़ी और मुझे सहूलियत हो जाती इस वीडियो को बनाने में। तो यार ये काफ़ी ठंडा है, अच्छा है यार, क्या करना है। दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो कैसे लगी जल्दी से नीचे कमेंट में बता देना। वीडियो अच्छी लगी हो यार तो जल्दी से एक लाइक कर देना। चलिए फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।